दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रिंगटोन कैसे सेट किया जाता है। तो दोस्तों अपने फोन में रिंगटोन सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। फोन की सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो आपको स्वाइप करते हुए नीचे आना है। आपको यहाँ सिम 1 और सिम 2 दिखाई देगा। तो आप जिस भी सिम पर रिंगटोन सेट करना चाहते हैं उस पर आपको ऐसे क्लिक करना है। इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर काफी सारी रिंगटोन्स हैं जो कि हर एंड्रॉइड फोन में होती हैं। तो अगर आप इनमें से कोई रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो उसे ऐसे सेलेक्ट करके सेट कर सकते हैं, या फिर अगर आप कस्टम रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो आपको सिंपली ऐसे क्लिक करना है। इसके बाद आपके फोन की सारी म्यूजिक्स आ जाएंगी। तो आप जिस भी सॉन्ग की रिंगटोन बनाना चाहते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको बैक आ जाना है। अब जब भी कोई सिम 1 पर कॉल करेगा तो ये सॉन्ग बजेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।